क्या करते तुम? हमारे यहाँ पे कैंप चल रहा है एडवेंचर का, NSS का एडवेंचर कैंप चल रहा है। आप कौन है? इलाका हमारा, कानून हमारा, तुम क्या करती इधर? हम लोग अभी यहाँ पर कैंप फायर करेंगे पूरे महाराष्ट्र से आए हुए लोगों का लिए। इधर कैंप फायर करने का 1000 रुपए लगेगा। 1000 रुपए हम लोग नहीं दे पाएंगे, कुछ तो भी कम तो करो महाराज। पिछले बार का भी 500 बाकी है, कुछ कम नहीं होगा। अभी हम लोग आपको फोन पे कर दिया, चलेगा क्या महाराज? नहीं नहीं, कैश लगेगा। कैश हम लोग अभी आपको 500 रुपए देते हैं, तो 500 रुपए आप लोग ले लीजिए। ये लो जय हो महाराज, जय हो महाराज, जय हो। सर पट्टी मला बिनाच आहे सुमित आहे सुमित वाह वाह राजा, बहुत जबरदस्त, बहुत साइड से, पीछे साइड से बारीक बारीक कपड्यान करे ना, बारीक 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 काढायला ना, म्हणून म्हणतो की बारीक काढायला नाही लावलं. नाही मुलांनी लावलं. अरे तुम्हारा शिकार खुद ही नाचने लगा। शिकार खूप नाचा. बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, जबरदस्त, युनिक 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 होते. हे आपलं जे CPL ला केलं होतं ना, तेच आठवलं मला. सर जाना तुम्ही, सर जा.